थैंक यू। अभी हमें उसका आपको दिखाना चाहेंगे एग्जॉस्ट नोट कैसा है और क्या आ रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं, फिर देखते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, इसे काफ़ी अच्छा है। BS4 से BS6 का साउंड जो है काफ़ी अच्छा आ रहा है। बेस इस पर थोड़ा हार्ड है क्योंकि थोड़ा बहुत चेंजेस किया है साउंड पे इसका।